एक किसान ने एक मुर्गी पाल रखी थी जो रोज अंडे देती थी। लेकिन कुछ दिनों से किसान देखता कि अंडे गायब हो जाते हैं। किसान सोचता है, आज मैं छुपकर देखूंगा कि अंडे कहां जाते हैं। रात में वह चुपचाप देखने लगता है। तभी एक बिल्ली आती है और अंडे उठाकर भाग जाती है। किसान गुस्से में उसका पीछा करता है। बिल्ली एक कोने में जाकर अंडे अपने भूखे बच्चों को खिला देती है। ये देखकर किसान सब समझ जाता है और उसका गुस्सा खत्म हो जाता है। लेकिन तभी किसान भड़क जाता है क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।